हमारे यहाँ पहाड़ों में हरे मूंग से स्वादिष्ट चाउमीन कैसे बनाया जाता है, आए आज आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले खेतों से लाए गए हरे मूंग को अच्छी तरह धोया जाता है। फिर इन्हें देसी चक्की में बारीक पीस लिया जाता है। पिसे हुए मूंग को एक पतले कपड़े में डालकर धीरे धीरे दबाया जाता है ताकि उसका सारा रस निकल जाए। रस के ऊपर जमा सफेद झाग को हटा दिया जाता है क्योंकि इससे स्वाद में कसैलापन आ सकता है। इस रस को पूरी रात ढककर छोड़ दिया जाता है जिससे इसका गाढ़ा भाग नीचे बैठ जाता है और पतला पानी ऊपर आ जाता है। अगली सुबह ऊपर का पतला पानी आराम से निकाल लिया जाता है और नीचे बची हुई मलाई जैसी गाढ़ी परत को ही चाउमीन के आधार के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इस गाढ़े पेस्ट में थोड़ा पानी, चुटकी भर नमक और थोड़ा सा देसी घी मिलाया जाता है। इसे धीमी आंच पर गरम कढ़ाई में तब तक पकाया जाता है जब तक कि यह गाढ़ा और हल्का चिपचिपा न हो जाए। गाढ़े पेस्ट को एक कटोरी में निकालकर 2 घंटे के लिए ठंडा होने और जेली की तरह जमने दिया जाता है। जमने के बाद इसे एक पतले छेदों वाले चाउमीन साँचे मोल्ड में डालकर लंबी लंबी चाउमीन की लहरें निकाली जाती हैं जो आपस में न चिपके। इसके लिए सीधा ठंडे पानी में गिराई जाती है। इस तरह पारंपरिक पोषक तत्वों से भरपूर पहाड़ी मूंग से बनी स्वादिष्ट चाउमीन तैयार हो जाती है।